हाय दोस्तों, नमस्ते। तो आज मैं बताऊंगा कि जब आपको ज़ोर से खांसी हो ना, बहुत ज़ोर से, मतलब कि खांसते खांसते गले में दर्द हो जाए, छाती हो जाए, गीली वाली खांसी जो होती है, तो उसके लिए कौन कौन सी दवाई है। तो सबसे पहले जो मैं यूजुअली यूज़ करता हूँ, ये बेनेड्रिल सिरप है। बेनेड्रिल ऑरेंज कलर की है, कफ फार्मूला यहाँ पर देख कर लेना। 140 रुपीज़ की है। तो इसको क्या, दिन में 3 बार आधा ग्लास गर्म पानी, गुनगुना पानी करना, उसमें एक ढक्कन डालना और उसको सिप सिप करके पीना, दिन में 3 बार। एक ये हो गई। और फिर एक ये है एजीथ्रोमिसिन टैबलेट्स IP 500 mg, एक ये वाली। इसकी एक एक गोली दिन में 1 बार, 3 दिन में 3 गोली, ठीक है। अब आते हैं दूसरी पर। ये है, इसका रुको, ये लो, ठीक है। ये हो गई इसकी MRP, ठीक है। अब दूसरी, अब एक है, ये कोई सिप्ला की ही है, सेट्रीजिन डी डो चेस्टोन कोल्ड करके है, ये देख लो, ठीक है। ओके, ये दिन में सुबह शाम, एक सुबह एक शाम, एक सुबह एक शाम, एक सुबह एक शाम, 3 दिन की गोली है। एक ये है बेटा मेथास 1 सोडियम फास्फेट टैबलेट्स 1 mg, ये वाली करके होगा तो मैं इसका फोटो यहाँ पर लगा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर है, यहाँ पर, जहाँ पर भी होगा इसका, ठीक है। ये भी सुबह शाम 3 दिन की है, ठीक है। तो अभी मैं आज से लेना स्टार्ट करूँगा और 3 दिन बाद देखेंगे कि सही रिजल्ट है या नहीं है। ओके, बाय, थैंक यू।